विश्वास हेउनी कौन थिला कौन हेलानी आगकू कौन हेबो मो गाँ मो पृथ्वीर एथिपाई दायी किए काहाकू पचारिबी किए देव उत्तर तुमे तुमे ना तुमे ना जी विक्टिम ताकू पचारिले हुएत उत्तर मिली जाई पारे। कविता दायी किए रचना रघुनाथ पति। पचारि नदी को हे नदी तुम्हें कहीं दिशुछ एते रोगिणा मरीछा कुआड़े गला तुम रूप उछुला यौवन जी थिला दिने अपरूपा चिरश्रोता। हाँ जाऊँगी पचारि से नदी आरपटे पहाड़ को कहीं दिशुची टांगरा खंडिया खावरा। सारगुणा को पचारि हे सारगुणा मोह कहीं पाई छड़ुची बिलुआ फेरंडा हुकेउ हुकेउ आउ न चुभुची। बाघ मामू को पचारि हे बाघ मामू कुआड़े गल तुम्हें तुम गप आज की हजिछि चिड़ियाखाना रे बाघ मामू प्रदर्शनी आज साजिछि। सागर को पचारि सीमा लंघिकी पाऊछि इंद्र सूर्य देवता दाउ की लगी साधुछि। कहीं बण कहीं जंगल कहांती अमूल्य गछ समस्त तो बड़ी पड़ी सारी कौटू आसब घंच। पचारि कि मनीष को गछ काटी किस पाउछि कि लाभ मिल पचारे किए भी कही पारे तो बेपार की जाऊँगी ना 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 मनीष को पचारे किसी उत्तर मिलनी जाऊँगी पचारि बाई चढ़ई को सी ठीक उत्तर देव रे बाई चढ़ई घर चटिया तुम्हें मैंने केमरे गल पड़ाई आम ताल गछरे बाई चढ़ई बसा ना शुभुनी घर चटियार किचिरी मिचिरी कोइलीर गान कहीं लगुना आ मधुर कोइली जदि लगुछि कांदुछि कि हेई आतुर। जाऊँगी पचारि फकीरा बुढ़ा को भागवत टुंडी कहीं अंधार मिलिब उत्तर कि लाभ होइब शुणिले भागवत पुराण। संस्कार तुलसी अपा गायत्री संध्या हेले नीति आसती केते उपदेश शिक्षणीय तथ्य नीति आमको शिखाती। कहल फलमूल आग परी आ लगुना कहीं स्वाद नुआ नुआ रोग भोग होउछि कौन जमीरे पकई औषध। अजा सहित मजा आई मार कहानी जेजेंकर गुआपान कौ नाती नातुणी की नसीब होउछि आउ कौन से जॉइंट फैमिली अच्छी जेजेबापा नाती को देखा गाँव में आउट पाउट हो नाती आईमा कहानी अजा बंकुली रे नातीर नाही सराग मोबाइल कंप्यूटर टीवी कार्टून रही प्रभाव। रोजी रोजी आज परा रज आलम कहीं हेनु सज पुनई पर्व झील हुआ शुणी हेउना सज। हऊ छाड़ अगणीर अंधुली धरुला दिने केजी केजी चुना माछ केरांडी कंटिया चिंगुड़ीर वंश कि निपात है आज। चकुलिया पंडा आम गाँव को आउ कहीं आसुनी चकुलिया पंडार गीत शुणा मिलूनी
ରଜତୋଟା ଦୋଳି, କବାଡ଼ି, ଡୁଡୁ, ବୋହୁ ଚୋରି ଏସବୁ ଖେଳ ଆଉ ଦେଖିବାକୁ ମିଳୁନି। ପିଲାମାନେ ସବୁ ମନରୁ ପାସୋରି ଦେଲେଣି। ଆଜି ଶିଲା, ମୁନି, ଚିକେନ ଚମେଲି ସମସ୍ତେ ବଦନାମ। ଦ୍ୱିଅର୍ଥବୋଧକ ଗୀତରେ ଅଶ୍ଳୀଳ ନାଚ, ଖୁଲମ ଖୁଲା ଅଙ୍ଗ ପ୍ରଦର୍ଶନ ହେଲେ ଫିଲ୍ମ ସାଉଣ୍ଡୁଛି ସଫଳତା। ଶିଲା, ମୁନି, ଚମେଲି ସାଉଣ୍ଡୁଛନ୍ତି ଅଜସ୍ର ପ୍ରଶଂସା। କିଏ ଆଉ ଶୁଣୁଛି ଭଜନ, ମାଟି ପାଣି ପବନର କବିତା? କିଏ ଦେଖୁଛି ଓଡ଼ିଶୀ, ଛଉ, ଭାରତନାଟ୍ୟମ ଭଳି ଗୌରବମୟ ଲାଳିତମୟ ନାଚ? କିଏ ଆଉ ଦେଖୁଛି ପାଲା, ଦାସିଆ ଅଜାର ଦାସକାଠିଆ? ଏଥିପାଇଁ ଦାୟୀ କିଏ? କିଏ ଦାୟୀ? ଯୁଗ ନା ଆମେମାନେ? ଯୁଗ ବଦଳିଛି, ତା ସାଙ୍ଗରେ ମଣିଷର ରୁଚି ବି ବଦଳି ଯାଇଛି। ନା, ଆଉ କିଛି ପଚାରିବିନି। କାହିଁ ପଚାରିବି? କାହିଁ ପଚାରି ଅପଦସ୍ଥ ହେବି?